हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग बहुत एक्साइटिंग है बिकॉज अदिति एंड आई आर गेटिंग टैटूज। आई जस्ट वांटेड टू डू अ डे इन माय लाइफ जिसमें वी आर चिलिंग, नॉट डूइंग मच एंड गेटिंग अ लॉट ऑफ टैटूज। वी आर एक्चुअली गेटिंग 3 टैटूज ईच, व्हिच इज अ टोटल ऑफ 6 टैटूज। Just woke up and I ate my breakfast. Now I'm just gonna get ready. मैं फटाफट एक बहुत light makeup करूँगी because yeah, we are just gonna go there and sit there for a long while. Okay, so this is the outfit that I'm wearing today. A cute jacket, क्योंकि इसके अंदर ना I'm wearing a strappy top and I'm gonna get a shoulder tattoo. Shoulder नहीं, collarbone tattoo. And I feel kind of uncomfortable to wear all of this in Delhi. So मैं उसके ऊपर ये jacket पहनूंगी. It's very very cute. Then मेरे paper bag jeans as usual. Ma'am is ready. वो तो तैयार होके बैठ गई है. So हाँ, तो बाद में उसका आउटफिट मैं दिखा दूंगी। ऑलराइट, सो आई एम गोना डू माय मेकअप नाउ एंड लाइक आई सेड, आई एम गोना कीप इट रियली सिंपल फॉर द डे टाइम। आई एम अप्लाइंग सम प्राइमर बस अपने नोज एंड क्या बोलते हैं पोर्स वाले एरिया के लिए। My base is done and I also did my eyebrows and I'm just gonna quickly do my eyes. I'm doing very light eyeshadow, yeah, मतलब बिल्कुल ना के बराबर। I'm just gonna do some brown in the crease and that's about it. Alright, so this is the eye makeup that I did. बहुत ही simple soft glam eye makeup look है. And now to take it to that next level, I'm gonna use my favorite, like literally one of my favorite mascaras right now, and that is the L'Oreal Paris Lash Paradise mascara. You guys have heard me talk about this n number of times. This is literally one of the most amazing mascaras that I've used because iske features bahut zyada unique hai, iska formula, iske bristles. This is an international favorite product, like beauty community really raves about it, especially international YouTubers. The L'Oreal Paris Lash Paradise mascara has a very unique wand. So this is what the wand looks like. It has an arc glass shape and it has over 200 plus bristles. You guys can see it has wavy bristles and this is best for adding a lot of volume to your lashes. Normally market mein jitne bhi mascaras milte hai, they all have like around 100 bristles. This is the only affordable mascara in the market that has this unique luxurious shape, and the moment you use it you can see that it will add so much volume to your lashes. It just makes your lashes look very false lashes like and very very wispy. The difference just one coat makes, the difference is so dramatic, like you guys can tell on your own, and it just lifts that simple eye look to that next level. And ye jo aapko itna dramatic effect dikh raha hai, this is because of the wavy shape of the bristles. Wavy fibers hold more formula than straight bristles, so that is why this just gives you that dramatic effect in one go. The fibers in this wand are extremely soft and flexible, and that helps in coating all the lashes. All the lashes have an even coat and it doesn't look clumpy or anything. It just provides that fluttery look. This has a really cool waterproof balmy formula and इसमें castor oil है, rose oil है and also corn flour extract, and because it has so many caring oils, it has this smooth balmy waterproof formula. I'm gonna quickly do my bronzer and मैं ज़्यादा contour नहीं कर रही हूँ, बहुत थोड़ा makeup कर रही हूँ आज. You guys can see like it's very quick. हम अभी जा रहे हैं सुभाष नगर में एंड वहाँ पे टैटू पार्लर है जहाँ से हमने पहले भी करवाया था. इट्स कॉल्ड टैटू पॉइंट एंड मैं उनके सारे डिटेल्स सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी. यू गाइस हैव सीन देम इन अदितिस व्लॉग लास्ट ईयर, जब हमने लास्ट ईयर टैटू कराया था. सो वी आर गोइंग टू द सेम पीपल, दे आर अमेजिंग, उनका काम हमें बहुत अच्छा लगता है. ओके, सो दिस इज माई आउटफिट. आई रियली लाइक द आउटफिट. ये कैमी टॉप है दैट आई गॉट फ्रॉम शीएन लॉन्ग अगो, एंड देन दिस इज अ जैकेट लाइक अ लाइट कॉर्डरॉय जैकेट, एंड ये बहुत पतला है तो अनकंफर्टेबल नहीं लगेगा. दिस इज ऑल्सो फ्रॉम शीएन. माई पेपर बैग जीन्स जारा, एंड देन ये जो स्लिप ऑन्स है इट्स फ्रॉम H&M. सो देयर यू गो. रियली लाइक माई आउटफिट टूडे, वेरी मी क्वार्की आउटफिट. डेनिम ऑन डेनिम, आई थिंक इसका ये नया डेनिम एंड डेनिम, डेनिम एंड डेनिम. आई थिंक शी लुक्स अमेजिंग. जैकेट सरोजनी, जीन्स
जारा कैमी टॉप शीन एंड ऑफ कोर्स आर स्लिपॉन्स ये एंड ये हमारा सिम्बा फ्रॉम पेट स्टोर सिम्बा बहुत उदास है आजकल मैंने इसको अभी ट्रीट भी दी सिम्बा ओके सो आई एम हियर इन द स्टोर मैं फर्स्ट टाइम एक्चुअली यहाँ पे आई हूँ पिछली बार तो उन्होंने घर पे ही किया था सो अभी हम डिस्कस करेंगे कि क्या कैसे करना है सही है 3:30 का आएगा ये स्माइली हाँ ये भी परफेक्ट साइज लग रहा है मुझे ये थोड़ा बड़ा नहीं लग रहा है बड़ा लग रहा है सही है चलो एक बार देख लेते हैं हाँ ट्रेस कर लेंगे और ये फ्लावर ना इस साइड पे ऐड हो जाएगा तो फिर वो 3 फ्लावर का वो बन जाएगा ये इसका कवर अप है एंड ब्रीथ एंड बैलेंस बहुत अच्छा लग रहा है पता भी नहीं चल रहा नहीं बहुत नीट लग रहा है
एक बार देखने को Damn, that's painful. Pain? Oh my god, all that pain worth it. It's exactly what I wanted. Can you see your reply to my comments? Smiley face on. Okay, so I am back home and I changed into my comfy t-shirt the first thing क्योंकि वो टॉप तो बहुत ही uncomfortable हो गया था. मुझे तो इतना ज़्यादा खुशी हो रही है, मैं बार बार स्माइली को देख रही हूँ, कैन यू सी यहाँ पे, एंड मैं बहुत ज़्यादा खुश हो रही हूँ. एंड ऑफकोर्स माई चेरी ब्लॉसम यहाँ पे, ये अभी ना थोड़ा सा ब्रूज जैसा हो गया है. इट विल टेक अबाउट 2 weeks टू हील. वी आर गोना हैव अ मील्स एंड देन वी आर गोना टॉक अबाउट द टैटूज. ओके, सो आई हैव एन अपडेट फॉर यू अबाउट द लॉरियल पैरिस लैश पैराडाइज मस्कारा. अभी मोर देन 7 hours हो गए हैं. आई वेंट आउट एंड नाउ आई एम बैक होम. माई लैशेज स्टिल लुक सो फ्लटरी एंड फुल. एंड इस मस्कारा के फॉर्मूले की यही अच्छी बात है कि ऐसा नहीं है कि विद टाइम ना आपके लैशेज अनकर्ल हो जाएंगे या फिर उनका अफेक्ट मिनिमाइज हो जाएगा. इट लुक्स द सेम, जैसे आपने फर्स्ट कोट लगाया थ्रू आउट द डे वो सेम ही लगता है एंड इट डजंट बज एट ऑल. देयर इज नो फ्लेकिंग, नो ड्राइंग एंड इट इज कम्प्लीटली वाटर प्रूफ. ऑल्सो वन थिंग आई वॉन्ट टू डिस्कस इज द सुपर लग्जूरियस पैकेजिंग. लाइक इट हैज अ रोज कोल्ड पिंक पैकेजिंग एंड इट्स वेरी स्लीक, वेरी ब्यूटिफुल एंड इट जस्ट लुक्स लाइक सच अ लग्जूरियस प्रोडक्ट इन योर वैनिटी. मुझे पर्सनली इसका पैकेजिंग बहुत अच्छा लगता है एंड इसका वॉन्ड मुझे इतना डिफरेंट लगा था जब मैंने इसको पहली बार भी यूज किया था. आई थिंक दिस इज वन ऑफ माई फेवरेट प्रोडक्ट्स फ्रॉम लॉरियल पैरिस एंड आई वुड हाईली रिकमेंड यू गाइज टू गो ट्राई दिस आउट. यू विल नॉट रिग्रेट इट. मेरे रिकमेंडेशन से ऑलरेडी बहुत लोगों ने ये ट्राई आउट कर रखा है एंड दे रियली लाइक इट. सो या अगर आपको एक अच्छा मस्कारा ट्राई करना है, गो फॉर दिस. इट रिटेल्स फॉर 799 रुपीज एंड इट इज वैल्यू फॉर मनी इफ यू आस्क मी. ओके, सो द स्माइली, माई ब्रीथ एंड देन ऑफकोर्स द चेरी ब्लॉसम. सो इन सबका मीनिंग मुझे बताना है आप लोगों को क्योंकि अदिति के भी टैटूज के डिफरेंट मीनिंग्स है. बट उससे पहले मुझे पास्ता खाना है. मैं बहुत ज़्यादा भूखी हूँ. आई हैवंट ईटन एनीथिंग इन लाइक सुपर लॉन्ग, सो आई वांट टू ईट समथिंग एंड देन विल सिट डाउन डिस्कस ऑल दीज इनर फीलिंग्स एंड मैं बताती हूँ आपको क्या राज है हमारे टैटूज का. ओके, सो अभी हमने खा पी लिया है, काफ़ी रात हो चुकी है. बट आई वॉन्टेड टू एंड दिस वीडियो एंड बिफोर वी एंड इट वी हैव टू टॉक अबाउट आर टैटूज. वी आर गोना स्टार्ट विद यू. चलो. ओके, सो द फर्स्ट टैटू दैट आई गॉट वॉज अ कवर अप टैटू. एक्चुअली आई गॉट अ टैटू लाइक 2 years अगो एंड वो डबल एरो टाइप का अपवर्ड था एंड दो इट हैड अ वेरी गुड मीनिंग बिहाइंड इट बट वो बहुत ही चौंकी एंड थोड़ा फैट सा बन गया था विच आई वॉज नॉट रियली सेटिस्फाइड विद. सो आई थॉट वाई नॉट कवर इट अप क्योंकि वो छोटा सा ही था और उस स्पेस का यू नो अच्छे से यूटिलाइजेशन हो सकता है. दो एरोज के बीच में गैप नहीं था. या सो अब मैंने ऐसे दो ट्राइंगल्स बना लिए हैं एंड ऊपर डॉट डॉट. सो बेसिकली दिस इज ऑल्सो अ साइन जो आपको टैटूज अगर आप इंटरेस्ट में देखोगे तो काफ़ी मीनिंगफुल डेंटी टैटूज मिल जाते हैं. सो इसका मतलब इज अ बैलेंस ऑफ नेचर. लाइक वन टैटू इज फेमिनिन, वन टैटू इज मैस्कुलिन एंड हाउ यू नो ऑपोजिट एंड्स इज अ बैलेंस. सो ऑपोजिट एंड्स इसका मीनिंग है एंड आई रियली रियली लाइक्ड इट एंड आई थॉट कि ये कवर अप टैटू काफ़ी अच्छा हो जाएगा. सो द नेक्स्ट वन दैट आई गॉट इज दिस वन. ये मुझे काफ़ी पसंद है. सो इट सेज बैलेंस एंड बैलेंस का जो ए है बीच में वो एक ऐसे क्या बोलते हैं इसको
कुछ ऐसे तोलता हुआ बैलेंस करता हुआ है. वेइंग मशीन. आई जस्ट रियली लाइक इट. फर्स्ट ऑफ ऑल द फॉन्ट इज सुपर डेंटी, सुपर क्यूट एंड द प्लेसमेंट ऑफ द टैटू इज रियली नाइस. ऑल्सो लाइक मेरे जो जितने भी टैटूज होते हैं स्पेशली वर्ड्स वाले, वो मेरे लाइफ के एक फेस को डिस्क्राइब करते हैं. सो व्हेन आई गॉट दिस वन विच सेज फोकस, आई वॉज रियली फोकस्ड ऑन माई चैनल एंड आई वॉज लाइक मेरे अंदर बहुत ज़्यादा फायर थी. एंड नाउ आई एम एट दैट स्टेज ऑफ माई लाइफ वेयर आई नीड टू बैलेंस माई करियर विद माई पर्सनल लाइफ एंड जस्ट लाइक हर चीज़ को प्रायोरिटाइज करना और उसमें एक बैलेंस मेंटेन करना. सो दिस मेंट अ लॉट टू मी. एंड देन वी गॉट दिस. एक्चुअली वी बोथ गॉट चेरी ब्लॉसम बट हमारे डिजाइन अलग हैं. सो दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक. ओके सो द फर्स्ट टैटू दैट आई वांट टू टॉक अबाउट इज दिस वन एंड दिस सेज ब्रीथ. आई डोंट नो इफ यू गाइस कैन सी बट या यहाँ पे ब्रीथ लिखा हुआ है. अब जब भी मुझे एंग्जाइटी होता है आई एम जस्ट लाइक ब्रीथ, जस्ट ब्रीथ, ब्रीथ. एंड आई फील लाइक इट इज सच अ इनसिग्निफिकेंट थिंग हमारी डे टू डे लाइफ में, क्योंकि ब्रीदिंग इज लाइक सो नॉर्मल. एग्जैक्टली, वी डू इट एवरी सेकेंड. लाइक इट्स नेसेसरी फॉर अस टू लिव. दिस मोमेंट इज नॉट गोना लास्ट, इट्स फ्लीटिंग. यू हैव टू जस्ट ब्रीद थ्रू इट. दैट्स द ओनली थिंग यू हैव टू डू एंड इट स्टॉप हर्टिंग. द नेक्स्ट टैटू दैट आई गॉट इज सो फ्रिकिंग रैंडम. सो आई टोल्ड आई वांट लाइक अ स्माइली फेस टैटू एंड मैंने इसको रेफरेंस पिक भी भेजी थी एंड शी इज लाइक दैट्स अ फैंटास्टिक आइडिया एंड देन आई वाज लाइक लेट्स डू इट. सो आई गॉट दिस टैटूड एंड पहले मैंने सोचा था आई विल गेट इट डन ऑन माय फिंगर्स बट देन आई थॉट कि मेरे फिंगर्स वो स्टबी एंड छोटे से है तो ढंग से दिखेगा नहीं. सो आई वॉन्टेड इट समवेयर जहाँ पे मैं उसको कॉन्स्टेंटली देख सकूँ. सो दिस इज माई राइट हैंड, राइट? यू गाइस नो कि मैंने यहाँ पे ब्लेंड भी लिखवाया है. सो मैं इसी से टेक्स्ट करती हूँ, इसी से मैं सारा काम करती हूँ एंड आई फील ये मेरे विजन में हमेशा रहता है. एंड एवरी टाइम आई लुक एट इट ना आई काइंड ऑफ लाइक मैं थोड़ा फ्लोटी फील करती हूँ. आई एम जस्ट लाइक यू नो इवन इफ इट्स अ फेक स्माइल आई फील इट्स अ स्माइल. सो या आई जस्ट फील गुड. या इट्स अ फील गुड टैटू. लाइक जस्ट लुकिंग एट इट मेक्स मी फील गुड. एंड द लास्ट थिंग दैट आई ऑल्सो गॉट आर चेरी ब्लॉसम्स. सो दिस इज माइन, दिस इज माइन. I don't know how to explain it, but yeah. It has two meanings. Yeah. So the first one, जो हमने randomly बात करते हुए सोचा, was because you guys know our love for BTS and one of their favorite songs like हमारा is Spring Day. Yes. And we just love that song. We have a deep connection to it, and it's just the meaning behind the song. Mm. You know, it has such a deep meaning. It's about people who have felt grief, who have lost someone or lost something, and मैं वो बहुत deeply feel करती हूँ and I think Aditi भी उसको बहुत deeply feel करती है. जब हमने cherry blossom का actual meaning search किया so हमें मतलब it was like a stamp. Cherry blossoms are a symbolic flower of the spring, a time of renewal and the fleeting nature of life. Their life is very short. After their beauty peaks around 2 weeks, the blossoms start to fall. And I feel cherry blossoms signify the same thing. ये moment है अभी मेरी life का, but ये moment permanent नहीं है. ये एक season की तरह है. It will go again, and you know something good will come. मेरे लिए meaning is kind of like towards the positive कि जैसे मैंने spring day की music video में देखा था कि पूरे टाइम वो दिखाते रहते हैं कि कोल्ड वेदर चल रहा है एंड देयर लाइक इन दिस फेज ऑफ लाइफ वेयर एवरीथिंग फील्स डार्क एंड कोल्ड एंड ग्लूमी एंड देन देयर लाइक कॉन्स्टेंटली थिंकिंग के स्प्रिंग डे आएगा एंड देन एंड में दे फील द वॉर्म्थ. सो मेरे लिए भी ऐसे होता है कि इवन इफ आई एम एट दैट फेज ऑफ माई लाइफ वेयर आई एम ग्रीविंग और मैं अच्छा फील नहीं कर रही हूँ, दिस टैटू विल जस्ट गिव मी होप कि स्प्रिंग डे आएगा. So yeah, that's my reason and I truly believe ke achhe din aayenge. I want to give Tattoo Point a huge shout out. Devanshu is super talented. Like usko jaise humne bataya exactly unhone bilkul waise kiya and you know he's one of those guys jo bilkul kam baat karte hain. Unko bata do yeah, work and craft, no faltu ka nonsense kuch nahi, wo apna kaam karte hain. He's very professional and super talented. अगर आप दिल्ली में रहते हो एंड आपको अपने बजट में अच्छा टैटू कराना है, प्लीज गो चेक आउट द पेज. दे आर अफोर्डेबल एंड उनके काम में कोई कमी नहीं है. लाइक मैंने सारे टैटूज उन्हीं से कराए हैं एंड आई एम सुपर हैप्पी. मैं आगे भी उन्हीं से कराऊंगी. आई एम सो हैप्पी विद द टैटूज. आई होप यू गाइस एंजॉयड वॉचिंग दिस वीडियो एंड एंजॉयड वॉचिंग ऑल ऑफ दीज व्लॉग्स. अब मैं वापस अपने घर पर व्लॉग करूंगी एंड नहीं, एक्चुअली इस मंथ में और कुछ बहुत इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आएंगे. सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट. थैंक यू सो मच watching. I hope that you guys are also enjoying her. Bye.
5 for 5 giveaway videos. हाँ पर I hope सबने देख लिया हो and yeah thank you so much for watching. Don't forget to subscribe before you leave and I'll see you guys next time. Bye.